तो दोस्तों देखिए कुछ इस तरह का फ़नी म्यूजिक कैसे डाउनलोड कर सकते हैं आप। बताने जा रहा हूँ जिससे आप फ़नी म्यूजिक फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं सबसे आसान तरीके में। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ कि दोस्तों आप लोग जैसे ही फ़नी वीडियो डाउनलोड करते हैं दोस्तों तो आपके मोबाइल में दोस्तों कॉपीराइट आ जाता है, कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है। तो आप वो सबसे बचते हुए कैसे आप फ़नी म्यूजिक को आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों तो आज आपको इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप फ्री में फ़नी म्यूजिक आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। आप मेरे वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए, तभी आपको हमारी वीडियो स्टेप बाय स्टेप समझ में आएगी। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ दोस्तों। तो यहाँ से दोस्तों आपको सब चीज़ यहाँ पे काट देना है। काटने के बाद दोस्तों आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आपको आ जाना है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ से क्रोम ब्राउज़र में आपको यहाँ से आ जाना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद दोस्तों क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ देख में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट से यहाँ सर्च करना है। यहाँ पे इसको सर्च कर लेना है आपको। यहाँ से देख सकते हैं इसको सर्च कर लेना। सर्च करने के बाद देख सकते हैं माई इंस्टेंट लिखा हुआ है इन, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हैं चलो फास्ट, यहाँ गो ये सब लिखा हुआ दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कितना मीम्स यहाँ पे लिखा हुआ, बैकग्राउंड म्यूजिक यहाँ लिखा हुआ है। ये सब को आप 1 सेकेंड के अंदर आप डाउनलोड कर सकते हैं। किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए वीडियो में दिखाता हूँ मैं आपको। तो पहले मैं वीडियो स्टार्ट करके दिखाता हूँ किस तरह से आवाज़ करता है। ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से म्यूजिक सारा आ जाएगा। इसको आप कैसे डाउनलोड करना है तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ये 3 ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ लाइक का दिया है दोस्तों, यहाँ कॉपी लिंक का दिया, यहाँ शेयर का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको सबसे पहले आपको शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। शेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करना। शेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करने में दोस्तों यहाँ देख सकते हैं माई फाइल सेव टू माई फाइल लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक कर लेना। यहाँ क्लिक करने के बाद देख सकते हैं लिखा हुआ सेव, यहाँ पे आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेव कर लेना है। आप देख सकते हैं सेव हो चुका है दोस्तों। सेव करने के बाद देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरे फाइल में सेव हुआ है कि नहीं हुआ है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे। तो मैं अपने फाइल में आ जाता हूँ। यहाँ से फाइल में आ गया। फाइल में आ जाना है आपको। फाइल में आने के बाद यहाँ देख सकते हैं ऑडियो लिखा है, ऑडियो पर क्लिक कर लेना है आपको। ऑडियो पर क्लिक कर लेना है। ऑडियो क्लिक करने पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ माई इंसर्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे देखते हैं ये वीडियो जो मैं सेव किया हूँ बैकग्राउंड म्यूजिक ये सेव हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये सेव हो चुका है दोस्तों। अगर आप चाहते हैं इसका वीडियो एडिटिंग बनाना कैसे चाहते हैं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं इसका वीडियो, अगर आप चाहते हैं इस म्यूजिक को ऐड करके आप वीडियो एडिटिंग बनाना ब्लॉग्स या कोई सा भी वीडियो में ऐड करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप मेरे वीडियो को कमेंट में कमेंट करिए। आपके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाकर आपको यूट्यूब पे डालूंगा, आप वहां से वीडियो देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।